नमस्कार स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू न्यू एरा ग्लोबल ऑनलाइन स्कूल टीचिंग। आई एम योर चार्मी मिस। हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर सेफ एट योर प्लेसेस। सो टुडे वी आर गोइंग टू डू स्किल बिल्डर एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आंसर्स ऑफ चैप्टर नंबर 9। Starting with the skill builder question number 1 and question number 3 you have to write in your notebook. I repeat, question number 1 and question number 3 of skill builder you have to write it down in your notebook. If possible, note it down with the video itself. Okay, we'll start it without wasting our much time. So today's day and we'll write skill builder as a heading. Okay, so the first one is, imagine that you are an interior designer. Aapko pata hai na, जो हमारे घर का इंटीरियर डिजाइन करते हैं वो। एंड यू वॉन्ट टू डेकोरेट अ वॉल ऑफ द बिल्डिंग, यानी आपको एक बिल्डिंग की वॉल को डेकोरेट करना है विथ वाइट रॉक। किसे? वाइट रॉक से। विच रॉक वुड यू यूज? चॉक, मार्बल और स्लेट। बताओ, आप इन तीनों में से क्या यूज करोगे? If you are an interior designer, imagine that, and you want to decorate a wall of the building, कौन सा रॉक चूज करोगे आप? Simply saying, चॉक और स्लेट तो सॉफ्ट रॉक है, वो आपको पता है। मार्बल एक हार्ड रॉक है। सॉफ्ट रॉक्स आर इजिली ब्रेकेबल, सो चॉक एंड स्लेट आर इजिली ब्रेकेबल, वेर एल्स मार्बल इज नॉट। यानी कि चौक और स्लेट दोनों सॉफ्ट रॉक हैं और वो आसानी से डैमेज या तो ब्रेक हो सकते हैं, टूट जाएगा आसानी से। इफ यू विल डेकोरेट द वॉल ऑफ चौक एंड स्लेट, इट विल डैमेज इजीली और इट विल ब्रेक इजीली, सो वी विल यूज मार्बल। सो राइट डाउन योर आंसर। हैव यू ऑल नोटेड द क्वेश्चन? डाउन द क्वेश्चन नंबर 1 ऑफ स्किल बिल्डर। हम वीडियो के साथ साथ ही आंसर लिखते जाएंगे, सो दैट वुड बी इजी फॉर यू। द क्वेश्चन नंबर 1 इज, इमेजिन दैट यू आर एन इंटीरियर डिजाइनर एंड यू वॉन्ट टू डेकोरेट अ वॉल ऑफ द बिल्डिंग विथ वाइट रॉक। विच रॉक वुड यू चूज? चॉक, मार्बल और स्लेट। अब क्या यूज करोगे? चॉक, मार्बल और स्लेट। हैव यू नोटेड डाउन द क्वेश्चन? ओके, विल स्टार्ट विद द आंसर। वी कैन नॉट यूज चॉक और स्लेट बिकॉज दे बोथ आर सॉफ्ट रॉक्स। द फर्स्ट पॉइंट, वी कैन नॉट use chalk or slate, यानी कि हम chalk और slate use नहीं कर सकते। Why? Because they are soft rocks and they can be easily damaged. So I repeat, we cannot use chalk or slate because they both are soft rocks. Chalk or slate kya hai? Soft rock. And they can be easily damaged. Chalk or slate
सॉफ्ट रॉक है, इसीलिए वो इजीली ब्रेकेबल और डैमेज्ड है. दे कैन बी इजीली डैमेज्ड. पॉइंट नंबर टू, वी कैन ओनली यूज मार्बल टू डेकोरेट. वी कैन ओनली यूज, वी कैन ओनली यूज मार्बल टू डेकोरेट. डी ई सी ओ आर ए टी ई टू डेकोरेट द वॉल्स ऑफ, टू डेकोरेट द वॉल्स ऑफ अ बिल्डिंग. बिकॉज मार्बल इज अ हार्ड रॉक. बिकॉज मार्बल इज अ हार्ड रॉक. So I'm repeating the whole answer. Point number one, we cannot use chalk or slate because they both are soft rocks and they can be easily damaged. Point number two, we can only use marble to decorate the walls of a building because marble is a hard rock. You got the answer? Have you all noted down the answer? Shall we move to question number two? Our question number two is, write the names of the rocks and minerals used to make the following things. Yani ye sari cheeze hai aur usme kaun sa mineral use kiya gaya hai wo hume likhna hai. So I've already noted down the answers. Still, I will ask you. The first one is blackboard. The first one is blackboard. Blackboard किससे बनता है? उसका mineral क्या है? Slate. Slate. S L A T E. Slate. Blackboard as a rock has mineral slate. ठीक है. The second one is baby powder. Baby powder. Talc. Talcum is used for making talcum powders. और सभी powders में talc तो होता ही है. So the answer will be talc. T-A-L-C. Talc. Baby powder is made from the mineral talc. Now this is a jewelry. This is a jewelry. So which stone is this? Ye stone kaun sa hai? Ruby. Very good. R-U-B-Y. The stone is made with the mineral called ruby. Ruby. Okay. Question number third, again we will write it in the notebook. Question number third, we'll write in the notebook. Question number third is, granite is a hard rock. Granite is a hard rock. It comes in different colors and can be polished to make it smooth. Can we call it a gemstone? Discuss. Okay. So यहाँ क्या बोल रहे हैं? The granite. Granite एक hard rock है. और ग्रेनाइट को पॉलिश भी किया जाता है एंड इट कम्स इन डिफरेंट कलर्स. ग्रेनाइट एक हार्ड रॉक है, वो डिफरेंट कलर्स में पाए जाते हैं एंड इट कैन बी पॉलिश टू मेक इट स्मूथ. तो क्या हम उसे जेमस्टोन बोल सकते हैं? बिकॉज इसे स्मूथ भी किया जाता है, वो अलग कलर्स में भी आते हैं. कैन वी कॉल इट अ जेमस्टोन? नो. व्हाई? बिकॉज ग्रेनाइट
कैन बी पॉलिश और उसे स्मूथ भी किया जाता है और वो अलग कलर्स में भी पाया जाता है, पर वो रेयर और ब्यूटीफुल नहीं होता जैसे जेमस्टोन होते हैं। जेमस्टोन्स कैसे होते हैं? दे आर रेयर एंड ब्यूटीफुल। और ग्रेनाइट को पॉलिश किया जाता है तो वो स्मूथ बनता है, पर उसमें ऐसी स्पार्कल नहीं होती जैसी जेमस्टोन में होती है। सो द आंसर इज एज लाइक फर्स्ट पॉइंट, ग्रेनाइट कैन GRANITE, ग्रेनाइट कैन बी पॉलिश्ड एंड कम्स इन डिफरेंट कलर्स, बट इट इज नॉट रेयर एंड ग्रेनाइट कैन बी पॉलिश्ड एंड comes in different colors, but it is not rare and is not as beautiful as gemstone. I repeat, granite can be polished and comes in different colors, but it is not rare and is not as beautiful as gemstones. तो ग्रेनाइट को पॉलिश किया जाता है और वो डिफरेंट कलर्स में भी पाया जाता है, पर वो रेयर और ब्यूटीफुल नहीं है, कैसा? जेमस्टोन जैसा। द सेकेंड पॉइंट, ग्रेनाइट डज नॉट हैव granite does not have the same sparkle as gemstones do. यानी कि ग्रेनाइट में ऐसी स्पार्कल नहीं होती जैसी जेमस्टोन में होती है। सो विल राइट ऑल्सो कोमा, ग्रेनाइट डज नॉट हैव द सेम स्पार्कल एज जेमस्टोन्स डू। सो द आंसर नंबर थ्री इज, आई रिपीट, granite can be polished and comes in different colors, but it is not rare and is not as beautiful as gemstones. वो इतना रेयर और खूबसूरत नहीं है जैसे जेमस्टोन होता है। Also, comma, granite does not have the same sparkle as gemstones do. यानी ग्रेनाइट में ऐसी चमक नहीं होती जैसी जेमस्टोन्स में होती है। आर यू ऑल डन विद द स्किल बिल्डर? वेरी गुड, आपने नोट डाउन कर लिया ना? ग्रेट। सो नाउ वी विल डू एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस। लेट्स गेट स्टार्टेड। ऑन पेज नंबर 102 वी आर गोइंग टू डू एप्लीकेशन बेस्ड questions. Pranay is visiting his friend. Pranay अपने friend को visit कर रहा है, मतलब उसको मिलने जा रहा है। Anil, उसके friend का नाम क्या है? Anil. At his home, उसके घर जा रहा है। किसके? Anil के घर। While walking around the house, Pranay makes a note of the different things he can see. His note says, Pranay अपने friend के घर, Neil के घर जा रहा है। While walking around the house, यानी Neil के घर के अंदर walk करने के time पे Pranay कई प्रकार की अलग अलग चीज की note लेता है। और उसकी note क्या है? Porcelain vase, white in color, made from china clay. I repeat again, porcelain vase, white in color, made from china clay. Point number two, glass window panes made using silica. Glass window panes made using silica. Kitchen countertops
डार्क इन कलर, मेड फ्रॉम ग्रेनाइट. स्मॉल डेकोरेटिव स्टैच्यू ऑफ अ डॉग, मेड फ्रॉम सैंडस्टोन. स्मॉल ब्लैक बोर्ड इन नील्स रूम, डार्क इन कलर, मेड फ्रॉम स्लेट. नील्स कैलकुलेटर, मेड यूजिंग क्वार्ट्ज. रिपीट अगेन. पोर्शलिन का वास था, वो व्हाइट कलर में था और वो चाइना क्ले से बना था. पोर्शलिन वास व्हाइट इन कलर, मेड फ्रॉम चाइना क्ले. ग्लास विंडो पैंस और वो सिलिका से बना था. किचन काउंटर टॉप यानी गैस प्लेटफॉर्म, वो डार्क इन कलर था और ग्रेनाइट से बना था. स्मॉल डेकोरेटिव स्टैच्यू ऑफ अ डॉग, एक डॉग का स्टैच्यू था, वो सैंडस्टोन से बना था. स्मॉल ब्लैक बोर्ड इन नील्स रूम यानी नील के रूम में एक छोटा सा ब्लैक बोर्ड था, वो डार्क इन कलर था और स्लेट से बना था. ठीक है. नील्स कैलकुलेटर और नील का कैलकुलेटर था, वो क्वार्ट्ज से बना था. समझ में आया? ओके. Shall we move to the questions? Which thing on Pranay's list are made using minerals? I repeat, which things on Pranay's list are made using minerals? कौन सी ऐसी लिस्ट है जो प्रणय के थिंग्स में वो मिनरल से बनी है? So let's see. Statue and blackboard. Statue and blackboard. Is it made from mineral? Which mineral? No, this is made from rocks. Statue is from granite. And granite is a hard rock. Blackboard is made from slate. And slate is a hard rock. Point number two. Vase. Vase kisse banaya hai? China clay or अथवा तो कैलनाइट से. विंडो पेंस वो किससे बना है? सिलिका से. एंड कैलकुलेटर क्वार्ट्ज से. दिस कैन बी ऑप्शन. लेट्स मूव टू सी. काउंटर टॉप ग्रेनाइट से बना है. ग्रेनाइट एक हार्ड रॉक है. स्टैचू से बना है. स्टैचू किससे बना है? सैंडस्टोन से. सैंडस्टोन सॉरी सैंडस्टोन भी एक हार्ड रॉक है. द डी ऑप्शन सेज ब्लैक बोर्ड. नो, ब्लैक बोर्ड इज मेड फ्रॉम स्लेट. जस्ट नाउ आई सेड एंड स्लेट इज अ सॉफ्ट रॉक. सो द ऑप्शन नंबर बी वास, विंडो पेंस एंड कैलकुलेटर. टिक इट डाउन. वास, विंडो पेंस एंड कैलकुलेटर. क्योंकि वास किससे बना है? चाइना क्ले से और अथवा तो कैलनाइट से. वो मिनरल है. विंडो पैन किससे बना है? सिलिका से. वो भी एक मिनरल है. कैलकुलेटर किससे बना है? क्वार्ट्ज से. तो क्वार्ट्ज भी एक मिनरल है. सो द आंसर इज बी, वास, विंडो पैन्स एंड कैलकुलेटर्स. विच ऑफ द फॉलोइंग थिंग इज मेड ऑफ अ सॉफ्ट रॉक. इनमें से कौन सी ऐसी चीज है जो सॉफ्ट रॉक से बनी है? स्टैच्यू. नो, स्टैच्यू इज मेड ऑफ सैंडस्टोन. सैंडस्टोन एक हार्ड रॉक है. किचन काउंटर टॉप. किचन काउंटर टॉप किससे बना है? ग्रेनाइट. तो ग्रेनाइट हार्ड रॉक है. ब्लैकबोर्ड. ब्लैकबोर्ड इज मेड फ्रॉम किससे बनता है ब्लैकबोर्ड? स्लेट. सो द आंसर इज ब्लैक बोर्ड. बट लेट्स सी द डी ऑप्शन. वास. वास इज मेड ऑफ चाइना के और क्योलनाइट. एंड दैट इज नॉट अ रॉक. इट इज अ क्योलनाइट और चाइना क्ले इज मिनरल. सो द आंसर विल बी सी, ब्लैक बोर्ड. The answer will be C, blackboard.
क्वेश्चन नंबर थ्री, कैन द किचन काउंटर टॉप बी मेड यूजिंग स्लेट इंस्टेड ऑफ ग्रेनाइट? वो पूछ रहा है कि ग्रेनाइट के सिवा हम स्लेट यूज करें, वो भी किचन काउंटर टॉप पे। डू यू थिंक? लेट्स सी द ऑप्शंस। यस, बिकॉज दे आर बोथ हार्ड रॉक। नो, स्लेट हार्ड रॉक कहाँ है? स्लेट तो सॉफ्ट रॉक है। सो द ऑप्शन ए इज रॉन्ग। बी, यस बिकॉज दे आर बोथ डार्क इन कलर। नो, ये कोई रीजन नहीं है क्यों बोथ डार्क इन कलर है, पर सॉफ्ट, ये स्लेट सॉफ्ट रॉक है और वो आसानी से टूट जाएगा। इट इज इजीली ब्रेकेबल, तो स्लेट हम यूज नहीं कर सकते। नो, बिकॉज स्लेट इज अ सॉफ्ट रॉक एंड विल बी नॉट हार्ड इनफ। देखा, ये आंसर है सी। नो, बिकॉज स्लेट इज अ सॉफ्ट रॉक और वो उतना हार्ड नहीं होगा। कैसा? कितना? ग्रेनाइट जितना। ऑप्शन नंबर डी इज नो, बिकॉज स्लेट इज लाइट इन कलर। नो, रॉन्ग, डार्क इन कलर होता है स्लेट। सो द आंसर इज सी, नो, बिकॉज स्लेट एक सॉफ्ट रॉक है और वो उतना हार्ड नहीं होगा। ठीक है, सो बाय हियर वी आर डन विद द टेक्सचुअल एक्सरसाइजेस एंड कंप्लीटिंग आवर नोटबुक। बिफोर जंपिंग इन टू द वर्कशीट वी आर सपोज टू डू अ प्रोजेक्ट। You have to do a project in your scrapbook. Yes. What it is? You have to stick three famous monument in India made of rocks. I repeat again. आपको scrapbook में ये project करना है और आपको three famous यानी तीन famous ऐसे monument जो India में बने हैं और रॉक्स से बने हैं। तो मैंने यहाँ लिस्ट निकाला है कि कौन कौन से ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं जो इंडिया में हैं और कौन से रॉक से बने हैं। तो आई विल रिपीट इट, इफ यू वांट टू स्टिक दिस यू कैन स्टिक इट। और आपका पैटर्न कैसा रहेगा टू स्टिक इन द स्क्रैप बुक? यू विल राइट फेमस इंडियन मॉन्यूमेंट मेड ऑफ रॉक्स। समझिए, फॉर एग्जाम्पल इमेजिन दिस इज योर स्क्रैप बुक और आप उसमें लिखेंगे पहले फेमस इंडियन मॉन्यूमेंट मेड ऑफ रॉक्स। जैसे कि मैंने हवा महल का एग्जाम्पल लिया है, तो आई राइट वन हवा महल विथ द फोटोग्राफ। यहाँ पे आप फोटोग्राफ लगाओगे और फिर बाद में यू विल राइट थ्री पॉइंट्स, टू टू फोर पॉइंट्स। यू कैन राइट टू पॉइंट्स और फोर पॉइंट्स, मिनिमम टू एंड मैक्सिमम फोर। ठीक है, क्या करना है आपको, आपकी स्क्रैप बुक में फेमस इंडियन मॉन्यूमेंट्स के नाम लिखने हैं जो रॉक से बने हैं। कितने? तीन। उसके नाम लिखने हैं, फिर यू हैव टू स्टिक द फोटो और उसके दो या चार पॉइंट लिखने हैं। ठीक है, यू हैव टू राइट टू और फोर पॉइंट्स, दो तीन चार, इसमें से आप कितने भी पॉइंट्स लिखना चाहो यू कैन राइट इट। जैसे कि मैंने हवा महल का एग्जांपल लिया है, तो मैंने क्या लिखा है, हवा महल इज लोकेटेड इन जयपुर, राजस्थान, इंडिया। पॉइंट नंबर टू, इट वॉज बिल्ट बाय महाराजा सवाई प्रताप सिंह इन 1799। पॉइंट नंबर थ्री, इट हैज आर्किटेक्चुरल स्टाइल ब्लेंड ऑफ हिंदू राजपूत आर्किटेक्चर एंड द इस्लामिक मोगल आर्किटेक्चर। सो यू कैन राइट, यू कैन स्टिक द फोटोग्राफ, यू कैन राइट फेमस मॉन्यूमेंट इन इंडिया मेड ऑफ रॉक, देन द नेम of the monument and you have to stick the photograph, you have to write 3 to 4 points and then you have to write
द नेम ऑफ द रॉक. जैसे कि हवा महल, तो हवा महल किससे बना है? रेड एंड पिंक सैंडस्टोन. सो यू विल राइट हियर रॉक और आप लिखेंगे रेड एंड पिंक सैंड स्टोन. ठीक है, अगेन आई एम रिपीटिंग, फेमस इंडियन मॉन्यूमेंट्स मेड ऑफ रॉक. समझिए कि ये आपकी स्क्रैप बुक है, ये पैटर्न है, सीक्वेंस है, आपको कैसे लिखना है. पहला हवा महल, जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया है हवा महल का. फिर वो रॉक किसने से बना है? रेड एंड पिंक सैंडस्टोन. फिर आप फोटो लगाओगे, फिर यू हैव टू राइट 3 to 4 points, मिनिमम 2, मैक्सिमम 4. मेरे पास लिस्ट है जो कि फेमस मॉन्यूमेंट्स है हमारे इंडिया में, एंड दैट इज मेड ऑफ रॉक्स. सो विच आर दे? ताजमहल, वाइट मार्बल, ये सब आपको पता है. विक्टोरिया मेमोरियल, वाइट मार्बल. रेड फोर्ट ऑफ रेड ऑफ सैंडस्टोन. नाउ सेकेंड वन इज कुतुब मीनार, रेड सैंडस्टोन. इंडिया गेट सैंडस्टोन. चार मीनार ग्रेनाइट. हवा महल रेड एंड पिंक सैंडस्टोन. लोटस टेम्पल वाइट मार्बल. गोल्डन टेम्पल वाइट मार्बल. बृहदेश्वर टेम्पल ग्रेनाइट. मैसो पैलेस फाइन ग्रे ग्रेनाइट एंड डीप पिंक मार्बल. हुमायूं टॉम्ब रेड सैंडस्टोन. सो दिस आर द 10 फेमस मॉन्यूमेंट ऑफ इंडिया मेड ऑफ रॉक्स. हियर आर द नेम्स, हियर आर द रॉक्स. सो यू कैन चूज एनी 3. आप इन 10 में से कोई भी 3 चूज कर सकते हैं, और आपको और कोई भी मॉन्यूमेंट पता हो ऑफ इंडिया तो आप ले सकते हैं. बट आई हैव गिवन यू 10 ऑप्शन. वो 10 ऑप्शन में से आप कोई भी 3 फेमस मॉन्यूमेंट जो इंडिया के हैं और जो रॉक्स से बने हैं वो लिखेंगे विद द नेम, फोटोग्राफ, कौन से रॉक से बने हैं और उनके 3 to 4 सेंटेंसेस. आर यू ऑल क्लियर विद दिस? आई होप यू ऑल आर क्लियर विद दिस. अगर कोई डाउट है तो यू कैन आस्क मी. सो दैट्स इट फॉर द डे. आज हमने क्या किया? वी हैव डन द स्किल बिल्डर, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आंसर्स एंड प्रोजेक्ट. वो कहाँ करेंगे आप? स्क्रैप बुक पे. ठीक है, और एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आंसर आप टेक्स्ट बुक पे टिक करेंगे. अगेन स्किल बिल्डर क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 3 यू हैव टू राइट इन योर नोटबुक, और क्वेश्चन नंबर 2 तो मैंने टेक्स्ट बुक में लिखवा दिया. ठीक है, सो दैट्स इट फॉर द डे. बाय बाय. Stay safe at your places and take care. Keep smiling.